कनखजूरा घर के आसपास दिखाई दे तो यह एक छोटा सा काम कर लो, करोड़ों में खेलोगे। अभी संभल जाए घर के बाहर या घर के आसपास दिखे तो कनखजूरा को देखकर भागने से पहले ये एक काम कर लेना। दोस्तों, आमतौर पर लोग कनखजूरा देखकर डर जाते हैं, लेकिन वास्तु के अनुसार कनखजूरा सौभाग्य और दुर्भाग्य का संकेत देता है। इसलिए अगर यह कभी घर में निकल आए तो इसे मारे नहीं, बल्कि घर के बाहर फेंक दें, क्योंकि कनखजूरे को मारने से कुंडली में राहु की स्थिति कमजोर होती है।